अगर आप जानना चाहते हैं कि हम ऑर्गेनिक तरीके से एक ही गमले में और एक ही पौधे में एक प्लांट को ज्यादा संख्या में कैसे लें, तो इस वीडियो को आप शुरू से लेके अंत तक पूरा देखिए ऑर्गेनिक गार्डनिंग को बढ़ावा देने के लिए आप इस वीडियो को सभी सोशल मीडिया पर जरूर शेयर कीजिएगा मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि इसी तरह की गार्डनिंग टिप्स और गार्डनिंग आईडिया पहले प्राप्त करने के लिए आप अभी सब्सक्राइब कीजिए सब्सक्राइब करने का लिंक यहाँ पर दिया हुआ है और साथ ही सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है इसलिए आप बेझिझक होकर सब्सक्राइब करिए ये तरीका मैंने एक प्लांट या ब्रिंजल या बैगन भी इसको बोलते हैं दो तरह के एक प्लांट में यूज करा है तो पहले वाले केस में जो तो अभी आप देख रहे हैं सामने ये पहला पौधा था जिसमें मैंने जो तरीका आपको बताऊंगा वीडियो में मैंने इसमें जो अप्लाई करा है उसमें मैं थोड़ा लेट हो गया था फिर भी इसके रिजल्ट अच्छे आए हैं और दूसरे पौधे में मैंने उसको शुरू से ही जो तो तरीका आप अभी देखेंगे वीडियो में मैंने अप्लाई करा है तो उसके भी रिजल्ट अच्छे आए हैं इस तरीके से दोनों गमलों के एक प्लांट में अच्छे रिजल्ट आए हैं और ऐसे रिजल्ट आप भी अपने गमलों के एक प्लांट में जरूर ले सकते हैं ये वाला जो गमला या कोट है उसमें मैंने पहले अप्लाई करा था जो तरीका आप अभी देखेंगे तो चलिए मैं आप आपको बताता हूँ कि मैंने इस गमले के एक प्लांट से ज्यादा एक प्लांट लेने के लिए क्या क्या तरीके अपनाए हैं आइए देखते हैं आमतौर पर जब हम किसी गमले में कोई भी प्लांट लगाते हैं तो उसमें फल कम आते हैं तो इसका कारण है क्योंकि इसमें जो मिट्टी में फर्टिलाइजर रहती है सीमित मात्रा में रहती है इस कारण से फल भी हमें इसमें सीमित मात्रा में मिलते हैं तो इस तरीके से आप अगर अपने किसी भी गमले के पौधे में खाद पानी और कीटनाशक का नियमित रूप से छिड़काव करेंगे या उसको देंगे तो इस तरीके से गमलों के सिंगल पौधों में आपको ज्यादा फल मिल सकते हैं तो ये तरीका बड़ा ही कारगर है और आप चाहें तो इसको अन्य पौधों में भी इस्तेमाल कर सकते हैं गमलों के बैगन के पौधे में ज्यादा पैदावार हो उसके लिए मैं जो सरसों की खली रहती है उसको रात भर डुबाने के बाद जो पानी बचता है या उसको हम मस्टर्ड टी भी बोलते हैं, उसको मैं नियमित तौर पर डालता हूँ और साथ ही जो वार्म कास्टिंग है या केचुए के द्वारा जो खाद बना हुआ है उसकी खाद को भी पानी में मैं रात भर डुबा के रखता हूँ फिर अगले दिन उसको दे, दे देता हूँ साथ ही जो जैविक खाद है उसको भी मैं पानी में डुबा कर रख देता हूँ और उसकी जो चाय या टी तैयार होती है उसको भी मैं देता हूँ तो ये तीनों को मैं अल्टरनेट या एक के बाद एक हर दिन इस तरह की तरल खाद को इस गमले में देता हूँ और साथ ही मैं इन सब तरल खादों में कुछ बूंदे माइल्ड शैम्पू या बर्तन धोने वाला जो लिक्विड रहता है उसको भी मिला देता हूँ ताकि जो गमले की मिट्टी है उसमें से जड़ें आसानी से जो पोषक तत्व रहते हैं इन तरल खादों में उसको पौधे ले लेते हैं और इससे जो फल बड़े अच्छे आते हैं तो इस तरीके से बैगन में आप इसको निरंतर डालते रहिए हो जाना इन तरल खादों को तो इससे आपके गमलों में भी अच्छे बैगन या एग प्लांट आएंगे तो एक गमले से ज्यादा एग प्लांट के तो उत्पादन के लिए मैं इसमें हर सप्ताह मैग्नीशियम सल्फेट डालता हूँ और इसका लगभग एक पिंच या एक चुटकी में इस कमले में मैग्नीशियम सल्फेट का डाल देता हूँ ताकि इसमें अच्छे ज्यादा फल इप्सम सॉल्ट या मैग्नीशियम सल्फेट को गार्डनिंग में यूज करने के क्या फायदे हैं या बेनिफिट है आप ये वीडियो देखने के बाद ऊपर दिए हुए लिंक में जाकर मैग्नीशियम सल्फेट या इप्सम सॉल्ट वाला वीडियो देख सकते हैं एक प्लांट की अच्छी ग्रोथ के लिए मैं इसमें वीकली इसमें शेल का पाउडर भी डालता हूँ तो ऐसा आप भी करिए इसको पर वीक इसमें शेल का अच्छी ग्रोथ के लिए इसमें जो मैश करा हुआ है पाउडर फॉर्म में उसको जरूर डालिए और आपको इसमें सुबह और शाम नियमित तौर पे पानी देना है या आवश्यकता हो तो आप उसको दो या तीन बार दिन में उस कंटेनर में पानी जरूर दीजिए ताकि एग प्लांट की अच्छी ग्रोथ हो इस एक प्लांट को कई बीमारियों और कीटों से बचाने के लिए मैं हर सप्ताह एक नीम ऑयल का इस्तेमाल करता हूँ और इसको हर वीक में इसमें एक नीम का स्प्रे करता हूँ तो आप भी जब एक घंटे से बहुत सारे पौधे लेना चाहें तो इस नीम स्प्रे का इस्तेमाल कीजिए जैसे आप देख रहे हैं इस एक प्लांट में काफ़ी मात्रा में फूल लग रहे हैं और कुछ समय बाद ये फूल है सभी ये फल में जायेंगे फिर आप कुछ समय बाद देखेंगे कि इसे बहुत सारे भट्टे या एग प्लांट लगे हुए हैं और मैं हर दूसरे दिन इसकी जो पत्तियां है उसको मैं पानी से सिंपल पानी से वॉश कर देता हूँ ताकि जो हम इसमें कंपोस्ट या लिक्विड दे रहे हैं उससे पत्ते में अच्छी धूप आएगी और जो फोटोसिंथेसिस है उसकी प्रक्रिया अच्छी होगी और जड़ों के द्वारा जो ये भट्टा या एक प्लांट है पोषण लेगा और इसमें अच्छे फल और फूल आएंगे जैसा तो आप देख भी रहे हैं ये काफी तंदुरुस्त दिख रहा है तो इसलिए आप इसको हर दूसरे दिन इसकी पत्तियों को पानी से सादे पानी से धो दीजिए ताकि इसमें जो धूल जमीन है वो धुल जाए और पौधे जो अपनी भोजन है उसको अच्छी तरह से तैयार कर सके पोर्ट से एक प्लांट तोड़ने के बाद करीब इसका वजन करीब आधा किलो होगा तो ऐसा मैं करीब तीन बार पहले भी तोड़ चुका हूँ तो करीब हर बार ये आधा के जी इसमें से एक प्लांट निकला है जैसे आप देख रहे हैं कि यहाँ पर अब कुछ एक प्लांट और बचे हैं तो अब इसका लगभग सीजन ख़त्म होने वाला है जैसे एक यहाँ पर भी है और क्योंकि अब इसमें फूल आना बंद हो गए हैं तो अब ये एक प्लांट ट्रिम करने के लिए तैयार है तो अब मैं इसको आगे ट्रिम कर दूंगा ताकि इससे मैं और ज्यादा एक प्लांट ले सकूं एक प्लांट को ट्रिम कैसे करना है उसका वीडियो मैंने पहले बनाया हुआ है आप चाहे तो उस वीडियो को जाके देख सकते हैं तो भटे या एक प्लांट को एक ही गमले से ज्यादा संख्या में उत्पादन लेने वाला वीडियो आपको कैसा लगा इस वीडियो को लाइक कीजिएगा साथ ही इस वीडियो को अन्य कंटेनर गार्डनिंग करने वालों से जरूर शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूले ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद फिर मिलेंगे इसी जगह पर तब तक आप अपने घर पर गार्डनिंग करते रहिए